हाय फ्रेंड, आज हमारे पास आई है बोलेरो न्यू। इसमें कस्टमर जी का कंसर्न है कि कार नॉकिंग कर रहा है, मिसफायर हो रहा है और इंजन में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन है। इंजन के साथ साथ में बॉडी में भी बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन है। तो सबसे पहले मैं कार को स्टार्ट करता हूँ, फिर दिखाता हूँ आप लोगों को। जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, कितना लंबा सेल्फ लिया फिर जाके कार हमारी स्टार्ट हुई और किस तरीके से कार पूरा वाइब्रेशन कर रहा है। देख सकते हैं आप लोग, कार पूरी हिल रही है। और इंजन का कंडीशन दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। इंजन का कंडीशन देख सकते हो आप लोग, कार हमारी स्टार्ट है। इस तरीके से नॉकिंग कर रही है, ग्रिप कांप रही है। तो ये इंजन का हालत है। क्लस्टर मीटर देख सकते हैं आप लोग, इसमें चेक इंजन लाइट भी आ रहा है और टीपीएमएस का लाइट है जो कि टायर का है। उससे नॉकिंग से कोई रिलेशन नहीं है। सबसे पहले मैं कार को स्कैन कर लेता हूँ। स्कैन मैंने कनेक्ट कर दिया है, देख सकते हैं आप लोग। कार को मैं बंद कर देता हूँ। कार भी बंद और इग्निशन ऑन रखता हूँ। सबसे पहले मैं लोकल डायग्नोसिस में जाऊंगा, उसके बाद से महिंद्रा सेलेक्ट करेंगे, ओके दबाएंगे। ओके दबाने के बाद व्हीकल सिलेक्शन, पैसेंजर व्हीकल, बोलेरो न्यू BS6 मॉडल है अपनी गाड़ी। उसके बाद हम इसका सिस्टम सिलेक्शन में जाएंगे और EMS इंजन मैनेजमेंट सिस्टम को सेलेक्ट करेंगे और रीड फॉल्ट कोड पे जाएंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, इसमें फॉल्ट कोड जनरेट हुआ है P019385 रेल प्रेशर सेंसर SRC हाई, जो कि हिल्ड में P0A0F00। हिस्ट्री में इंजन फेल टू स्टार्ट ड्यू टू इशू इन इंजेक्टर सिस्टम, इंजेक्शन सिस्टम में फॉल्ट है। मैंने फर्स्ट सेल्फ लगाया तो कार मेरी लॉन्ग सेल्फ ली, इसके वजह से दूसरा फॉल्ट कोड जनरेट हुआ है, वो हिस्ट्री में, लेकिन पहला वाला हिल्ड में है। थोड़ा सा कार को रनिंग करेंगे तो ये करंट में आ जाता है। अब ये फॉल्ट कोड को मैं इरेज करता हूँ। क्लियर फॉल्ट कोड, यस, क्लियर फॉल्ट कोड हो चुका है। रीड फॉल्ट कोड, नो ट्रबल कोड। और कार को मैं क्रैंकिंग करता हूँ। फिर से लॉन्ग सेल्फ ली और कार हमारी स्टार्ट हुई, लेकिन अभी कोई चेक इंजन लाइट नहीं है। पर कार के अंदर अभी भी वैसे ही नॉकिंग है, इंजन के अंदर पूरा वाइब्रेशन है, बॉडी में भी पूरा वाइब्रेशन है। थोड़ा सा मैं एक्सेलरेट करता हूँ। उसके बाद से मैं फिर से कार को स्कैन करता हूँ। रीड फॉल्ट कोड, नो ट्रबल कोड। कार में अभी भी नॉकिंग है। कार को मैं बंद करता हूँ, चाबी पूरा बाहर निकालता हूँ, फिर से कार को क्रैंक करता हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, अभी प्रॉपर स्टार्ट हुआ। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, कार मैंने बंद रखा है और स्कैनर मेरा कनेक्टेड है, तो इसको स्कैन करते हैं। रीड फॉल्ट कोड, अभी देखिए अभी करंट में आ गया है। रेल प्रेशर सेंसर SRC हाई P019385। और क्लस्टर मीटर पे आप लोग देख सकते हो। कार को मैं स्टार्ट करता हूँ।
फिर से लगी लॉन्ग सेल्फ लेने। देखिए फर्स्ट सेल्फ में स्टार्ट नहीं हुआ, सेकंड सेल्फ में स्टार्ट हो गया और चेक इंजन लाइट फिर से जनरेट हो गया। और फॉल्ट कोड देख सकते हैं आप लोग, रेल प्रेशर सेंसर का है। तो ये फॉल्ट कोड कब से जनरेट हो रहा है, मैंने कस्टमर जी से बात किया तो वो बोल रहे हैं कि कार मेरी एक्सप्रेस हाईवे पे सडनली बंद हो गई थी। तो उन्होंने दिखाया किसी मैकेनिक को, तो उस मैकेनिक ने इसका रेल प्रेशर सेंसर ही चेंज कर दिया, क्योंकि रेल प्रेशर सेंसर टू लो का फॉल्ट कोड जनरेट हो रहा था इसलिए। और इस गाड़ी में कंप्लेंट है कि डीपीएफ रीजनरेशन बार बार चोक होता है, तो इसको बार बार डीपीएफ रीजनरेशन करना पड़ता है। और इंजेक्शन का फॉल्ट कोड आता है, चाहे तीनों इंजेक्टर का। तो सबसे पहले मैं इसका रेल प्रेशर सेंसर खोलता हूँ और देखते हैं उसमें कुछ फॉल्टी है क्या, और उसे रिप्लेस करके देखते हैं कि हमारा फॉल्ट कोड जाता है कि नहीं। अभी मैं इरेज करूँगा तो चला जाएगा, जैसे ही आगे पीछे करूँगा फिर से आ जाएगा। और कार का इंजन पूरा वाइब्रेशन करने लगेगा, नॉकिंग होने लगेगा, टक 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 आवाज़ आएगा। और सुबह तो कार चालू ही नहीं होती है। अभी तो थोड़ा सा लंबा सेल्फ लेके चालू हो रही है, सुबह 3-4 बार सेल्फ मारो तब जाके चालू होती है। तो सबसे पहले मैं इसका फ्यूल प्रेशर सेंसर खोल लेता हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये इधर है इसका रेल प्रेशर सेंसर। सामने वाले ने ये फॉल्ट कोड की वजह से इसका वायरिंग भी चेंज कर दिया है, देख सकते हैं आप लोग। सेंसर का वायरिंग भी उसने चेंज किया है। मैं सेंसर खोल के निकालता हूँ और वो चेक करते हैं क्या सेंसर बराबर है, और उसे रिप्लेस करेंगे, क्योंकि सेंसर की वजह से डीपीएफ भी बार बार चोक हो रहा है। देख सकते हैं आप लोग, ये सॉकेट रिप्लेस किया हुआ है यहाँ से कटिंग करके। शायद इसी रेल प्रेशर सेंसर की वजह से डीपीएफ बार बार चॉक हो रहा है और रीजनरेशन फेल हो रहा है। ये है रेल प्रेशर सेंसर। मैं इसे खोल के निकाल लेता हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, रेल प्रेशर सेंसर मैंने खोल के निकाल लिया है। ये रहा रेल प्रेशर सेंसर। ये मुझे लग नहीं रहा है कि इस कार का है, इमरजेंसी में डाला हुआ है। और मैं इसका दूसरा रेल प्रेशर सेंसर दिखाता हूँ जो इस कार में बैठता है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, मैं दूसरा रेल प्रेशर सेंसर लाया हूँ। इसका जो पार्ट नंबर है लास्ट में 343 है, जो कि इसी कार में बैठता है, बोलेरो नियो, स्कॉर्पियो वगैरह में। और इसमें आप लोग देख सकते हो इसका पार्ट नंबर, शायद रात की वजह से दिख नहीं रहा होगा, लेकिन इसके लास्ट में जो दिया है पार्ट नंबर वो 70 है, 970, जो कि इसमें फिट नहीं बैठता है, सिस्टम से मैच नहीं होता है। इसके लिए बार बार इसका फॉल्ट कोड जनरेट हो रहा है। तो मैं ये वाली फिटिंग कर लेता हूँ, फिर देखते हैं हमारा फॉल्ट कोड जाता है कि नहीं, और कार में नॉकिंग, मिसफायर और लॉन्ग क्रैंकिंग का इशू सॉल्व होता है कि नहीं। यहीं पे फिट होता है, यहाँ पे इस तरीके से 27 का फिक्स पाना, रिंग पाना लगा के आप इजीली इसे खोल सकते हो। तो मैं फिटिंग कर लेता हूँ, फिटिंग करके फिर दिखाता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, रेल प्रेशर सेंसर मैंने बिठा दिया है। अब मैं कार को क्रैंक करता हूँ, और क्रैंक करने के बाद देखते हैं फॉल्ट कोड हमारा जनरेट होता है कि नहीं। और ये है जूना वाला, एक आध दो बार ऑन ऑफ करता हूँ। अब मैं क्रैंकिंग करता हूँ। फर्स्ट क्रैंक देखिए कितना लंबा ले रहा है। मैं कार को बंद करता हूँ, फिर सेकंड क्रैंक करता हूँ। देखिए कार तो हमारी लॉन्ग सेल्फ लेके स्टार्ट हुई, क्योंकि जैसे रेल प्रेशर सेंसर खोलेंगे तो रेल प्रेशर से डीजल निकलता है, तो फिलअप होने में थोड़ा टाइम लगता है। इसके लिए अभी चेक इंजन लाइट शो कर रहा है क्लस्टर मीटर पे, तो कार मेरी स्टार्ट है। अब मैं इसे बंद करता हूँ, फिर से क्रैंक करता हूँ।
हाफ सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो रही है। इंजन के अंदर नॉकिंग भी नहीं, स्टीयरिंग भी एकदम स्मूथ है, कोई वाइब्रेशन नहीं है। पहले बहुत ज़्यादा हिल रहा था, गियर लीवर आप लोग देख सकते हो, पहले ये भी बहुत ज़्यादा हिल रहा था, एकदम स्मूथ हो गया। मैं बाहर से इंजन कंपार्टमेंट दिखाता हूँ आप लोगों को। अभी भी चेक इंजन लाइट आ रहा है, मैंने रीसेट नहीं किया है, तो पहले इसको रीसेट कर लेता हूँ। स्कैनर मेरा कनेक्टेड है। बोलेरो नियो सिस्टम सिलेक्शन, EMS, रीड फॉल्ट कोड। तो इंजन फेल टू वही दूसरा वाला दूसरा फॉल्ट कोड है जो लॉन्ग सेल्फ ले रहा है उसके लिए, और जो हमारा रेल प्रेशर सेंसर है वो हील्ड में है। तो मैं अभी थोड़ी देर बाद ये करंट में चला जाता था, तो मैं इसको रीसेट करता हूँ। क्लियर फॉल्ट कोड। कार हमारी इग्निशन ऑन करना पड़ेगा। इंजन अभी स्टार्ट है, तो सिर्फ इग्निशन ऑन करना पड़ेगा। इंजन ऑफ कर दिया मैंने, इग्निशन ऑन है। कार स्टार्ट रहेगा तो सिस्टम रीसेट नहीं होता है। EMS, रीड फॉल्ट कोड, फील्ड में है, तो मैं इसे क्लियर कर देता हूँ। क्लियर फॉल्ट कोड। क्लियर फॉल्ट कोड कंप्लीटेड। रीड फॉल्ट कोड, नो ट्रबल कोड। कार को मैं क्रैंक करता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, चेक इंजन लाइट भी नहीं है, कार एकदम स्मूथ हो गई। अब मैं एक्सीलरेट करता हूँ। अभी कोई चेक इंजन लाइट नहीं है। अब बाहर से मैं इंजन दिखाता हूँ, वाइब्रेशन कितना है कितना नहीं है। तो देख सकते हैं आप लोग, इंजन एकदम साइलेंट हो गया, आवाज़ भी चेंज हो गया। अभी इसके वजह से DPF रिजर्वेशन बार बार मांग रही थी। अभी मेरे को लगता है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जानी चाहिए। नॉकिंग भी एकदम साइलेंट हो गया। पहले इंजन पूरा कांप रही थी, तो सब बंद हो चुका है। ये रहा मेरा जूना वाला रेल प्रेशर सेंसर, जो कि मैंने रिप्लेस किया है। इसका पार्ट नंबर अलग है, जो मैंने लगाया वो अलग है। इसके लिए इंजन मिसमैच हो रहा था, ECM इसको मिसमैच कर रहा था, इसके लिए बार बार फॉल्ट कोड जनरेट हो रहा था। जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, कार मेरी स्टार्ट है अभी भी। मैं रेस करके दिखाता हूँ। कोई नॉकिंग नहीं, कुछ भी नहीं। जैसे कि देख सकते हैं आप लोग, नो ट्रबल कोड है। फिर से इसको मैं बैक करके स्कैन करता हूँ। इंजन मैनेजमेंट में रीड फॉल्ट कोड, तो नो ट्रबल कोड आ रहा है। और कार मेरी अभी भी स्टार्ट है, कोई माल फंक्शन की लाइट नहीं क्लस्टर मीटर पे। कार मैं एक बार और बंद करके चालू करके दिखाता हूँ आपको। कार मैंने बंद किया, फिर से चालू करता हूँ। देखिए हाफ सेल्फ में चालू हो रही है। पहले कैसा था, रीसेट मारने के बाद 2-3 बार सेल्फ लगाएंगे, फिर चेक इंजन लाइट डिटेक्ट कर देता था क्लस्टर मीटर। और जैसे ही कार रनिंग करेंगे, थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे, वैसे ही चेक इंजन लाइट जनरेट हो जाता था। पहले हील्ड में आता था, फिर करंट में चला जाता था, और कार मेरी बहुत ज़्यादा नॉकिंग करती थी। अभी सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो गए, क्योंकि वो रेल प्रेशर दूसरे गाड़ी का था, अभी मैंने इस गाड़ी का डाल दिया है। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहें। प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।